इसकी फिलिंग तैयार कर रहे हैं ना। वो छुट्टी या बस हिलाई कर ले जाना हिला मैं तो एक डोल दे बस अद्धा एवं डोल का जा पिछड़ डोल दे इत्थे लैके सारा डोल दे घर लैके जाना। हमारी फिलिंग मुकम्मल हो चुकी है। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।